हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे स्नोरिंग। स्नोरिंग क्या है? खराटे आना। खराटे जब हम रात को सोते हैं तो हमारी श्वास नली में रुकावट हो जाती है, हमारा नाक बंद हो जाता है, जिसकी वजह से नाक से आवाज़ें आती हैं, जिसको हम खराटे कहते हैं। इसके कई कारण होते हैं। नाक में मांस का बढ़ जाना, हमारे गले में बलगम का फंसना, जिसकी वजह से नाक बंद हो जाती है। तो अलग अलग सिम्टम के लिए अलग अलग मेडिसिन यूज़ होती है। नाक बंद हो जाती है, अगर वो नाक में मांस बढ़ने की वजह से बंद हुई है तो लेमना माइनर अच्छा काम करती है। गले में बलगम की वजह से बंद हुआ है तो पल्सटिला बहुत अच्छा काम करती है। इसलिए दवाइयों का जो चयन है वो हमेशा ही सिम्टम के अकॉर्डिंग होता है। तो होम्योपैथी में स्नोरिंग का बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट है। आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं स्नोरिंग के रिगार्डिंग। थैंक यू।